फॉर एग्जाम्पल, यू आर येट टू रिसीव सम मनी फ्रॉम गवर्नमेंट और उनकी साइट नहीं चल रही या जो भी है, इट्स फाइन, ठीक है, आप विड्रॉ नहीं कर पा रहे, इट्स फाइन, डन। वही अगर TDS की कोई डेट रह जाए या GSTR 1 3B की कोई डेट निकल जाए, ड्यू डेट, दे वॉन्ट टू पुट यू अंडर पेनाल्टी। चलान नहीं भरोगे तो चलान बढ़ता जाएगा, फाइन भरते जाओगे। अच्छा, तो आपकी भी एक ड्यू डेट होनी चाहिए ना कि यू शुड डिपॉजिट दैट मनी विद इन टाइम। नो, डोमिनेशन, अथॉरिटी, जस्ट बिकॉज दे आर द गवर्नमेंट, उनके ऊपर कोई पेनाल्टी नहीं है, उनके ऊपर कोई वो नहीं है, एंड दैट इज वाई दे डू नॉट वर्क। Realize this. We need serious changes in the government.